आपको तो अब वो तारीख़ हिंद तारीख़ आलम पढ़ाने के बजाय सिर्फ मुताल पाकिस्तान पढ़ाया जाता है जो आपको ये नहीं बताता कि ये जो दो कौमी नज़रिया जिसको आप अली जिना के नाम के साथ लगाते हैं ना ये वाला दो कौमी नज़रिया जिसमें कौमियत मजहब की बुनियाद पर मुतन की जा रही है ये वाले ख्याल हिंदुस्तान में मोहम्मद जिना साहब की पैदाइश से बहुत असर पहले से राइज थे राज नारायण वसु वह पहले शख्स थे जिनका कहना ये था कि हिंदुस्तान के अंदर दो मुख्तलिफ कौमें हैं उन्होंने अलहदा किया था मजहब की बुनियाद पर हिंदुस्तान के बासियों को उनका कहना ये था एक हिंदुस्तान में वो लोग हैं जिनके मजहबी अकायद का आगाज हिंदू मत यानी हिंदुजम से होता है जिसमें कि जैन और बुद्धिस्ट और सिख वगैरह वगैरह ये आ गए दूसरे नंबर वो कहा करते थे कि हिंदुस्तान में वो लोग रहते हैं जिन्होंने बाहर से आके कब्जा किया गया हिंदुस्तान में और उस कैटेगरी के, के अंदर वो तमाम मुसलमानों को शामिल करते थे हाँ इसका इसका यही मतलब है इसका यही मतलब है कि जो दो कौमी नज़रिया कहा जाता है मोहम्मद अली जना साहब के नाम के साथ वो तो असल में बसु साहब का दो कौमी नज़रिया है तो भैया जब आप कहते हैं पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है तो फिर तो ये पाकिस्तान मोहम्मद अली जिना लियात अली खान या नवाब रब निश्चर का पाकिस्तान ना हुआ ये तो भाई परमानंद का पाकिस्तान हुआ जिन्होंने 1905 में करार पाकिस्तान 1940 में आई थी भाई परमानंद ने 1905 में कहा था कि दरियाए सिंध के मग़रब और शुमाल मगरब के इलाके को अलग करके तमाम मुसलमानों को उधर निकाल दो कहाँ रहते हैं हम मोहम्मद ना के पाकिस्तान में या भाई परमानंद के पाकिस्तान में क्या अब आपको समझ आइए कि ये दो कौमी नजरिया जहां पे हिंदुस्तान में कौम को दो हिस्सों में मजहबी बुनियादों पे बांटा जा रहा है ये दो कौमी नजरिया मोहम्मद अली जिना साहब का है यह भाई परमानंद और बसु साहब का है